हाँ तो नमस्ते भाई, स्वागत है आपका नज़र ब्लॉग। मैं हूँ हाकिम राम। आज हम आपको दिखाते हैं गंदम की कटाई कैसे होती है कंबाइन से। Shutter. ये देख सकते हैं कंबाइन जो है गंदम काट रही है। वीडियो बना दी। खाली जाओ दे ना तो तेरा बराबर होगी ना। देख के तेरा कारो सारा नीचा ढोया।